करके है इसमें? 13 ग्राम कितना ग्राम है इसमें? 40 ग्राम है। 2 पाउच डाल दो। हाँ वो पिस्टन नया लगा है इसलिए इसमें डालने के लिए बोला। नया पिस्टन है बाइक का इसलिए। क्या दे दो 2टा और 300 का पेट्रोल दे दो। पिस्टनটা নতুন লাগাইছি লিয়ে একটু তেল দিতে আর কি। अभी बाइक चला के बहुत अलग लग रहा है मेरे को, थोड़ा स्मूथनेस मिल रहा है धीरे धीरे करके। मेरे को जहाँ तक समझ में आ रहा है जो अजीब सा एक जब साउंड निकलता है कर सा, वो टाइमिंग चेन का है। हमारे यहाँ के जो हीरो के सर्विस में जो लोग काम करते हैं, मुझे नहीं लगता वो लोगों को टाइमिंग चेन वगैरह मिलाना आता है। रियली यार वो लोगों को काम आता ही नहीं है, सच बोलूँ तो। काम करने से अच्छे से पूरा इंजन नया है, ऐसा क्यों होगा क्यों बाइक पे? हेलो गाइस, गुड आफ्टरनून एंड वेलकम बैक टू आवर चैनल। आप लोगों ने देखा है मैं 2T का मोबिल डाला। बहुत लोग आप लोग सोच रहे होंगे कि ये तो स्कूटर वगैरह में डालते हैं। हाँ, स्कूटर वगैरह में डालते हैं, लेकिन मैं जब लखनऊ में ठीक करवाया था बाइक, भैया लोगों ने मेरे को बोल दिया था कि नया पिस्टन है तो तुम उसमें थोड़ा मोबिल डाल के यूज़ करो, क्योंकि वो हमारा जो पिस्टन हिलता है, मतलब अप डाउन जब होता है उसका वो सूखा हुआ पार्ट रहता है। अगर मोबिल डाल देने से वो थोड़ा स्लीपरी हो जाता है तो टूटने का चांसेस नहीं होता, क्योंकि अभी ज़्यादा हीट हो रहा है। और टाइमिंग चेंज, मेरे को लगता है टाइमिंग चेंज सही से ठीक नहीं हुआ अभी भी। हमारे यहाँ पे जो ठीक करके दिया उसके वजह से ये सब हो रहा है। टाइमिंग चेंज ठीक से मिला नहीं और अभी ये सब फिर से थोड़ा दिक्कत आ रहा है। अभी वो मोबिल डालने के बाद थोड़ा बहुत चेंजेस दिख रहे हैं मेरे को। अभी तो बाइक को लेके ऑफ रोड करना बिल्कुल ही मना है, नहीं कर पाऊँगा। तो अभी अबीर आएगा, अबीर के साथ थोड़ा निकलूँगा। यार सोचा था कि स्कारलेट आ जाएगा तो कोई और प्रॉब्लम ही नहीं होगा। स्कारलेट अभी यहाँ पे आके मैं घुसाऊँगा अंदर। अभी काम चल रहा है एक्चुअली घर पे, इसलिए अभी इधर पे रख दिया मैंने। Ready to go out, but then I thought, man, what's the point? Their auras feel blind, tears are running fast. Still apathy is all I've got. And I know it's hard to keep up sometimes. And I know I just want to make it right. But as the sun goes down and shadows fill the town, give me a reason. I'm falling down, down underground, trapped in the freezing, the अभी स्कारलेट होता तो सोच लो क्या हो जाता, आज फिर से बंद हो जाता स्कारलेट, इसलिए नहीं लाया। आई एम रियली ग्लैड आप लोग ने इतना सपोर्ट किया मेरे बात को, आप लोग इतना कमेंट कर रहे हो सुबह से। आज मैं बहुत खुश हूँ, मेरे को इतना अच्छा ऑडियंस मिला। रियली थैंक्स अ लॉट गाइस। फिर से आज जो हुआ बाइक के साथ, मैंने जितना कुछ भी किया, ये मेरा लास्ट ट्राई था अभी के लिए, क्योंकि ये मेरा फर्स्ट बाइक है। आप लोग समझ सकते हो, बहुत एक अलग सा कनेक्शन था मेरा। मैं चाहता नहीं हूँ कि ये बाइक मेरे को छोड़कर चला जाए यार। मेरे को ऐसा लग रहा है कि ये छोड़कर मुझे चला जाएगा, अभी ऐसा फील आ रहा है मेरे को। अभी मेरे लिए ये बाइक रख के पेरेंट्स को बोलना भी पॉसिबल नहीं है कि मेरे को और एक बाइक दिला दो, ऐसा कंडीशन नहीं है। रियली गाइस, मैं बोलूँ तो सब कुछ मेरे मम्मी पापा का पैसे से ही कर रहा हूँ। ऑब्वियसली मेरा अभी तक कुछ यूट्यूब वगैरह से इनकम नहीं आया। आप लोग जितना सपोर्ट कर रहे हो, अभी कुछ ही दिनों में आ जाएगा। जब तक आ जाएगा आप लोग को बता देंगे उसके बारे में। स्कारलेट को किसी के पास बेच भी नहीं सकता, जो सच बात है। मैं किसी को ऐसे बेच नहीं पाऊँगा कि ऐसा मेरे को दिक्कत दे रहा है मैं किसी और को दूंगा, थोड़ी ना वो ठीक करवा पाएगा। ऑब्वियसली अभी BS6 लेना पड़ेगा स्विच करके, ऐसा हो सकता है शायद, मुझे नहीं पता। अगर वो लोग नहीं मानते, मेरा वैल्यू अगर मेरे को नहीं देता है, क्योंकि इतना जो झेल रहा हूँ उसका कॉम्पेंसेशन कौन देगा? जितना मांगा वो लोगों ने, मैंने सारा पैसा दिया। 15,000 के जैसा मांगा, मैंने सारा पैसा दिया, क्योंकि मैं उधर पे बोला था मेरा बाइक पूरा सही होना चाहिए। क्या चीज़ ख़राब हुआ मेरे को,
कि पता नहीं क्या चीज़ ठीक है। तो मैंने बोला सब कुछ आप लोग सही करके दो। ऑब्वियसली उन लोगों को पूरा अभी जो इसका जो 15,000 मैंने दिया उसका कॉम्पेंसेशन एक देना पड़ेगा मेरे को, और बाइक का जितना वैल्यू होगा उतना देना पड़ेगा। अगर नहीं देते तो मैं अपना लॉयर वगैरह से बात करूँगा, अभी पता नहीं, क्योंकि मैं घर पे भी बोल दिया, मम्मी पापा से भी बोल दिया, पापा मम्मी भी बोल रहे हैं कि यही करो, और फ्रेंड्स लोग भी मेरे को बहुत सपोर्ट कर रहे हैं इसके लिए। मैं हूँ और आप लोग तो साथ में हो, आप लोग अभी पूरा मेरा एक फैमिली जैसे बन गए हो। ऑब्वियसली आप लोगों ने भी मेरा इस बात को सपोर्ट किया, तो मैं अभी यही करूँगा। कल जाके फिर देखते हैं क्या करते हैं वो लोग। मेरे को ऐसे कुछ बोलना अभी सही नहीं रहेगा, क्योंकि हायर अथॉरिटी से मैंने अभी तक बात नहीं किया। और कमेंट आया था कि ट्विटर पे टैग करके कुछ डालने के लिए या मेल भेजने के लिए। अभी घर जाके मैं यही देखूंगा। आप लोगों को भी हो सकता है तो मेरा बाइक का एक फ़ोटो इंस्टाग्राम से लेके आप लोग भी ट्विटर पे दे सकते हो मेरे लिए। अगर इतना कर सकते हो तो अच्छा होगा बहुत। धीरे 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 घर आके मैं ट्विटर का जो मैसेज है वो लिखा, अभी पोस्ट करूंगा। अभी बज चुका है, इट्स ऑलमोस्ट 10:30। आज एडिट भी नहीं करूंगा, कल सुबह एडिट करके 9 बजे वीडियो डाल दूंगा। और उसके बाद मेरे को जाना है सर्विस सेंटर लेके। अभी तक कॉल नहीं आया। आज संडे है, सैटरडे को मैंने कॉल किया था वो लोगों को कि मेरा बाइक ऐसा फिर से प्रॉब्लम कर रहा है, आप लोग आ जाओ। वो लोगों ने बोला था कि थोड़ी देर बाद कॉल कर रहा हूँ। अभी तक कॉल नहीं आया। छोड़ो, मैं अभी ट्विटर में लिख रहा हूँ हीरो मोटरकॉर्प को टैग करके, और कल जो होगा देखा जाएगा। लेट्स होप फॉर द बेस्ट, जो होगा अच्छे के लिए होगा। एंड थैंक्स फॉर सो मच लव एंड सपोर्ट। मैं थोड़ी देर पहले आप लोगों का सभी का कमेंट का रिप्लाई कर रहा था। वीडियो को इतने ही रखते हैं। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो, और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं और एक नई वीडियो में। टिल देन बी द मेडिसिन नॉट पेन।